أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت آیت اللہ العظمیٰ جوادی عاملی حفظہ اللہ کی قرآن کی تفسیر کی کتاب تفسیر تسنیم کا سلسلہ آغاز کیا گیا ہے. سورہ مبارکہ الحمد کی چوتھی آیت مالک یوم الدین، یعنی وہ خدا جو یوم الدین یعنی قیامت کے دن کا مالک ہے. اسماء الحسنیٰ میں سے ایک نام ہے خدا کا مالک ہونا. قرآن کی دوسری اور تیسری آیات سے ہم کی اس دوسری اور تیسری آیات میں حمد کا خدا سے مخصوص ہونے پر چار دلیلیں آپ کی خدمت میں پیش کی گئی. اس آیت میں مالک یوم الدین کی آیت میں حمد کا خدا سے مخصوص ہونے پر پانچویں دلیل پیش کی جا رہی ہے، اور وہ دلیل یہ ہے کہ خداوند متعال تمام عالم کا مکمل اور حقیقی مالک ہے، اور خدا کا مکمل مالک ہونا قیامت کے دن ہم سب پر ظاہر اور واضح ہو جائے گا، اور جس کے پاس ایسی مالکیت ہو یقیناً وہی ہی حمد کا لائق ہے. لہذا صرف ذات خداوندی ہی حمد کے لائق ہے اور حقیقی محمود ہے. وہ یوں؟ وہ اس لیے کہ یوم الدین یعنی قیامت کے دن کیونکہ خدا ہے جو انسان کو تربیت کر رہا ہے، انسان کو پال رہا ہے، اور اگر انسان کو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی نہ ملے تو انسان اپنے کمال کے راستے کو طے نہیں کر سکتا، اپنے مقصد اور مقصود تک نہیں پہنچ سکتا، اور خداوند متعال قیامت پا کر کے انسان کے کمال تک پہنچنے کے راستے کو ہموار کر رہا ہے، انسان کے کمال تک پہنچنے کے راستے کو کھول رہا ہے. اور اگر انسان کو اسی طرح اپنے حال پر چھوڑ دیا جائے انسان تباہی کی طرف گامزن ہو جائے گا، انسان اپنے حقیقی مقصد اور مقصود تک نہیں پہنچ پائے گا. خدا انسانوں کو اپنے حال پر نہیں چھوڑتا، بلکہ انسان اور انسانیت کو قیامت کے ذریعے اور قیامت کو جاننے اور ماننے کے ذریعے تباہی سے بچاتا ہے اور ان کی تربیت کرتا ہے. قیامت میں انسان کے نیک اعمال کا صلہ اور انعام اسے انسان کو دیا جائے گا. خدا سبحان قیامت بپا کر کے تین کام انجام دے رہا ہوتا ہے. نمبر ون، انسان کے تکامل تک پہنچنے کے راستے کو کھولتا ہے. قیامت کی یاد سے انسان کو پاک و پاکیزہ کرتا ہے، انسان کے اندر تزکیہ نفس تہذیب روح پیدا ہوتی ہے، قیامت میں نیک اعمال کا صلہ اور انعام انسان کو دیا جائے گا. اسی وجہ سے ذات اپنا سے خدا محمود بھی اور مشکور بھی. صرف خدا ہی حمد کے لائق ہے، صرف خدا ہی شکر کے لائق ہے. اور قرآن مجید کی یہ آیہ کریمہ مالک یوم الدین اپنی گزشتہ آیات سے بھی مربوط ہے، ان سے بھی وابستہ ہے، اور اپنے آئندہ آنے والی آیت ایاک نعبد و ایاک نستعین سے بھی رابطے میں. وہ اس طرح کہ اس آیت میں بھی اس جہت سے ان پچھلی آیات سے مربوط ہے، اس جہت سے کہ ان آیات میں حمد کا خدا مخصوص ہونے پر دلائل پیش کیے جا رہے تھے، اور اس آیت میں بھی ان اس حوالے سے کہ حمد خدا سے ہی مخصوص ہے دلیل پیش کی گئی. اور یہ آیت کریمہ اپنی بعد والی آیت سے اس حوالے سے مربوط ہے کہ بعد والی آیت میں ہی ثابت کر دیا جائے گا کہ ہمیں صرف اور صرف خدا سے ہی مدد مانگ چاہیے، اور اس آیہ کریمہ پہ بھی اس بات کو ثابت کر دیا جائے گا. لہٰذا یہ آیہ کریمہ اپنی گزشتہ آیات اور اپنے آئندہ آنے والی آیت سے مربوط ہے. یوم الدین یعنی قیامت کا دن، اور خدا یوم الدین کا مالک ہے یعنی قیامت کا مالک ہے. اس کا مطلب ہے کہ قیامت ابھی ابھی موجود ہے کہ جس کا خداوند متعال مالک ہے، اور خدا کے قیامت کے مالک ہونے سے مراد یہ ہے کہ قیامت
अभी अभी मौजूद है, और इंसान का ये निजाम खत्म होते ही, ये आलम दुनिया खत्म होते ही इंसान कयामत में दाखिल हो जाएगा। और खुदा के मालिक होने का ये मतलब है कि खुदा हमें वजूद दे रहा है, हमें वजूद से नवाज रहा है, और खुदा हमें हर चीज, जो हर नेमत हमें मिल रही है, वो खुदावंद मुताल ही हमें अता कर रहा है। खुदा ही है जो इस तमाम तर कायनात का मुतलक फरमान रवा है, मुतलक खुदावंद मुताल ही है जो इस कायनात पर तसल्लुत और नुफूज रख रहा है। कुरान तो आसमानों और जमीन को खुदावंद मुताल के मुल्क के उनवान से याद फरमा रहा है, और खुदा को इस आसमान और जमीन का मुतलक फरमान रवा, मुतलक मुसल्लत बयान फरमा रहा है कि तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क। कुरान मजीद फरमा रहे कि खुदावंद मुताल इस आसमान और जमीन का मुतलक और लामहदूद और जाहिरी तसल्लुत रखने वाला मुतलक फरमान रवा है। और न सिर्फ जाहिरी तसल्लुत बल्कि खुदावंद मुताल बातिनी तसल्लुत भी रखता है। कुरान मजीद की आयत सुब्हानल्लज़ी बियदिही मलकूत कुल शय वहुवा अला कुल शयइन कदीर। खुदावंद मुताल जाहिरी तसल्लुत के अलावा बातिनी तसल्लुत भी रखता है, और खुदा के मालिक यौमद्दीन होने से ये मुराद नहीं कि खुदा सिर्फ कयामत में मालिक है, दुनिया में मालिक नहीं, बल्कि खुदा तो दुनिया भी, दुनिया का ही मालिक है, कयामत का ही मालिक है। मालिक यौमद्दीन होने से ये मुराद है कि खुदा का मालिक होना, मुतलक मालिक होना, हर चीज का मालिक होना कयामत के दिन हर एक पर जाहिर और वाजह हो जाएगा। वरना तो खुदा दुनिया का भी मालिक है, कयामत का भी मालिक है। कयामत के दिन ये चीज हर एक के लिए, तमाम इंसानों के लिए जाहिर और वाजह हो जाएगी कि खुदावंद मुताल ही सिर्फ और सिर्फ मालिक था। और क्योंकि हकीकत उस दिन हर शख्स पर अच्छी तरह जाहिर और वाजह हो जाएगी, लिहाजा उस दिन हर एक इकरार करेंगे कि सिर्फ खुदावंद मुताल ही मालिक है। लिहाजा खुदावंद मुताल यौमुद्दीन कयामत के मालिक से बयान उनवान से याद किया गया है। और यौम का वर्ड जो इस आयत में उसे जिक्र किया जा रहा है, गालिबन जहाँ पर भी यौम का वर्ड कुरान में इस्तेमाल किया जाता है वहाँ पर यौम से मुराद कयामत का दिन होता है। और यौम से मुराद दिन नहीं जो रात के मुकाबले में हो, यौम से मुराद महीना नहीं, यौम से मुराद साल नहीं, यौम से मुराद 24 घंटे नहीं, यौम से मुराद जाहिर होना है। और क्योंकि कयामत के दिन हर एक के आमाल जाहिर हो जाएंगे, और कयामत के दिन ये भी जाहिर हो जाएगा कि तमाम तर कायनात पर सिर्फ और सिर्फ खुदा ही मालिक था, सिर्फ खुदा ही रब था। लिहाजा कयामत के दिन को यौमद्दीन के नाम से पुकारा जा रहा है और याद किया जा रहा है। और लिहाजा वो दिन, कयामत का दिन वो दिन है जिस दिन तौहीद जाहिर हो जाएगी, तौहीद के जहूर का दिन है। लिहाजा वो जो दो या तीन खुदा के कायल होंगे, उस दिन उनकी बोली बंद हो जाएंगी, वो खामोश हो जाएंगे, और कयामत में दीन इलाही जो अपनी तमाम तर वसअत के साथ सब पर जाहिर हो जाएगा। अगला पॉइंट जो हज़रत आयतुल्लाह इस्माइल जवादी आमले हफ़ज़ुल्लाह बयान फरमाते हैं वो ये है कि कुरान करीम इंसानों की हिदायत और तरबियत करने की किताब है। सूरह बकरा की इब्तिदा में बयान किया जा रहा है, ज़ालिकल किताब ला रैबा फीह हुदन लिल मुत्तकीन, ये किताब मुत्तकीन की हिदायत के लिए, और इंसानों की हिदायत के लिए अहम तरीन चीज कयामत की याद है, मौत की याद है, और कयामत को यादों में रखना है। और अगर कोई शख्स कयामत को भूल जाए, मौत को फरामोश कर बैठे, इंसान के बेराह रवि और गुमराही का बायस बनेगा, और इंसान के अजाब इलाही का हकदार बनने का बायस बनेगा। लिहाजा कुरान मजीद यह बयान फरमा रहा है, लहुम अदाबुन शदीदुन बेमा नसू यौम हिसाब, वो जो यौम हिसाब कयामत को बुला बैठे वो अजाब शदीद का मुबतला हो जाएगा। कुरान ने कई सारी आयात में कयामत और मात का तस्करा फरमाया है, और रोज हिसाब और कयामत को और खुदा की मुतलक रुबूबियत को याद में रखने के, ये वो चीजें हैं जो इंसान की तहजीब नफ्स तजकिये रूह का बायस बनती है, इस उनवान से याद फरमाया है। और अगर इंसान अपने आप को खुदावंद मुताल की बारगाह में जवाबदेह न माने और इस बात को मलूज खातिर न रखे कि इंसान ने एक न एक दिन बलाखर इस आलम दुनिया से कयामत में जहाँ हाजिर होना है और कयामत में बारगाह इलाही में जवाबदेह होना है, अगर इससे अपने मलूज खातिर रखे, तो
तो ये उसकी तहजीब नफ्स और तहजीब तस्किर रूह के लिए बेहतरीन आमिल और मौसर आमिल साबित होगी। और रिवायत में है कि मोमिन के लिए कब्रिस्तान जाना मुस्तहब है, क्योंकि कब्रिस्तान एक दर्जगाह की मानिंद है। मोमिन वहां पर जाता है, अपने आकिबत को देखता है कि मैंने बिलाखिर मरना है, मैंने मरने के बाद अपने कयामत के लिए क्या कोई भेजा है सामान्य सफर तैयार किया है या नहीं किया है। लिहाजा मोमिन का कब्रिस्तान जाना उसकी तस्किए नफ्स और तहजीब रूह का बायस बनता है। इसी तरह सूरह मुबारक हम में जहां रहमत इलाही को जिक्र किया जा रहा है, वहां खुदावंद मुताल के यौमुद्दीन मालिक के यौमुद्दीन होने को भी साथ में जिक्र किया जा रहा है, ताकि इंसान खौफ और रजा के दरमियान रहे। अगर खुदा का तारुफ सिर्फ खुदा के रहमान और रहीम होने के हवाले से किया जाता और खुदा की मुतलक रहमत का तज़किरा सिर्फ किया जाता, लेकिन खुदा की यौमुद्दीन के मालिक होने का तज़किरा ना किया जाता, ना बयान किया जाता, तो ऐन मुमकिन था कि इंसान गुरूर का मुबतला हो जाए, इंसान अपने खुदा के सामने जुरअत करना शुरू कर दे। लिहाजा अगर हम वो खुदा जो रहमान और रहीम है उसे मालिक यौमुद्दीन के नाम से भी जाने, तब इंसान हमेशा खौफ और रजा के दरमियान रहेगा, क्योंकि इंसान जानता है कि जब कयामत का दिन आएगा तब ऐसी रहमत बड़ी जन्नत भी होगी और इसी तरह की एक जहन्नम आग भरी जहन्नम भी आमद होगी। तो इंसान जिसमें किसी किस्म का उस जहन्नम में जिसमें किसी किस्म के रहमत का कोई इम्कान नहीं होगा, दारुन लैसा फीहा रहमत, ऐसी जहन्नम जिसमें रहमत का बिल्कुल भी चांस और इम्कान नहीं है। खुदावंद मुताल इंसानों की तरबियत खौफ और दरमियान कर रहा है, इसीलिए खुदा इल्म हासिल करने पर तशरीह करता है। तो इल्म और आलिम की मदह और जाहिल की मजम्मत से आगाज नहीं करता, बल्कि शुरू करता है तो रात की तारीकी में आह और बुका और सजदा और कयाम से सुखन का आगाज करता है, और खुदा की याद और कयामत के डर को बयान किया जाता है, और फिर वहां बयान किया जाता है कि क्या आलिम और जाहिल बराबर है। सूरह ज़ुमर की नबी आयत है, अम्मन हुवा आनिसुन आनाउ अल्लैल साजिदन वकाइमन यहज़ुरु लाखिरा वयरजू रहमत रब्बे قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون। खुदावंद मुताल इस आयत में रहमत की उम्मीद दिला रहा है, साथ में अपनी आकिबत से डरने का भी बयान कर रहा है। इल्म एक टूल है, एक अवजार, एक वसीला है, हदफ और टारगेट नहीं है। और इल्म की हुरमत, इल्म का एहतराम तहजीब नफ्स के बाद आएगा। यानी ये नहीं हो सकता कि कोई शख्स आलिम होने का दावा करे लेकिन उसने तहजीब नफ्स न किया हो, तज़किए रूह न किया हो। और तहजीब नफ्स भी खौफ और रजा के दरमियान होने चलने से हासिल होता है। इंसान कभी भी अपने आकिबत से, अपनी एंड और अपने आखिरत से, अपने खात्मे के बारे में मुतमईन नहीं हो सकता, क्योंकि अगर कोई शख्स अपनी देखभाल और मुराकबत ना करे और खुद को खुदा के सुपुर्द ना करे, ये बिल्कुल ऐन मुमकिन है उसके उसका ईमान लम्हों में बर्बाद हो जाए और वो काफिर हो जाए। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह अपने आखिरी लम्हों में कोई काफिर शख्स ख्वाब गफलत से बेदार होकर अपनी पूरी जिंदगी जो खुदा से गाफिल रहा था, अपने आप को खुदा की तरफ मुतवज्जह करके वो काफिर बंदा खुदा पर ईमान लाने के बाद उसकी मौत हो। लिहाजा हमें भी हमेशा अपने आकिबत के हवाले से डरना चाहिए, लेकिन साथ में खुदा की रहमत पर उम्मीद भी रखनी चाहिए। खुदावंद मुताल से दुआ है कि खुदावंद मुताल हम सब की आकिबत खैर से फरमा दे और हमें जवार मासूमीन अलैहिस्सलाम में जगह इनायत फरमा। गफरल्लाहु लना व लकुम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।